जदि आपण को बार बार ठंडा होची शीत दिन हो वर्षा दिन हो कंटिन्यूअसली ठंडा लागिक रोची छुआ मान देखिए सब ठंडा लागिक रहे आ बड़ मान किसी किसी जन को सब कफर समस्या होता है तो से रेमेडी को ट्राए करेंगे। तो ये मुझे देखी दीजिए पिंपली जोटा कि आपको आराम से मार्केट में मिल जाव आनिक ड्राई रोस्ट करनी से हाफ स्पून नहीं जातु से महू मिसई दिंतु आप रेगुलर खाली पेटर खातु जदि आपको सब ठंडा लागिक रोचे आप रेगुलर खाईपारे आदि कंटिन्यूअसली पिलांकर ठंडा होची छाड़ुची बार बार ताले से दिने छड़ा दिने यहाँ आपरे सप्ताह 3 दिन भी देले चलो छुआ मान बहुत बढ़िया होता है आपंकर ठंडा काटिया बहुत साहय करता है पिंपली आ छुआ मान अल्प टिके देवे 1/4 भाग आप खाऊँ पूरा 1 स्पून खाईपारे बहुत बढ़िया होता है ठंडा थरे ट्राए करके देखिए।